Hi guys, what's up? So now I'm going to start polity current affair that is very much important for the upcoming prelims examination 2020. So my first topic is section 144. So section 144 criminal procedure code. Okay, so it will of the criminal procedure code of 1973 that authorize the DM, जो power देता है DM और SDM को to issue an order to provide the assembly more than 4 people in a area according to the law. So every member of such unlawful assembly can be booked for engaging in riots. इनको हम दंगे के अंदर consider करेंगे. अगर कोई arms गैदरिंग कर रहा है, अगर चार से ज्यादा पीपल एक साथ इकट्ठे हो रहे हैं, कोई पेल्टिंग मींस द पत्थर फेंक रहा है, या फिर सिचुएशन वेरी क्रिटिकल कोई भी रीजन पर हो रही है, उस केस में वहां के डिस्ट्रिक्ट या फिर वहां के लोकल तहसील के एसडीएम सेक्शन 144 सीआरपीसी अप्लाई कर सकता है. फोर इफ अप्लाइड दिस सेक्शन for 144 criminal procedure code on that region, block the voice messages, SMS, internet communication in one or more geographical area at a one time. तुम एक से ज्यादा जगह पर भी section 144 apply कर सकते हैं. सो दिस इज द इम्पॉर्टेंट थिंग, रिमेम्बर हियर. ओके, सो नाउ आई एम गोइंग टू नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज एंटी डिफेक्शन लॉ दल बदलू प्रोग्राम. सो या दिस इज व्हाट इज सो एंटी डिफेक्शन लॉ कम्स अंडर द 10th शेड्यूल एंड एडेड बाय 52nd अमेंडमेंट एक्ट. सो हियर मेड सम अमेंडमेंट बाय द पार्लियामेंट टू स्टॉप द means leader going to from one party to other party, so it is against the democracy. So here, when voluntarily resign from his party or disobeying the directives of the party leadership on a board, in this case wo person jo hoga usko anti defection ke under consider kiya jayega. Aur agar koi leader ya koi person independently बिन करता है और वो बाद में किसी पार्टी को ज्वाइन करता है, तो उस केस में भी हम उसको एंटी डिफेक्शन के अंदर ही मानते हैं. इफ नॉमिनेटेड मेंबर बिकम डिस्क्वालिफाइड इफ ही ज्वाइंस अ पार्टी आफ्टर द एक्सपायरेशन ऑफ 6 मंथ. अगर कोई नॉमिनेटेड मेंबर विद इन अ 6 मंथ पार्टी को ज्वाइन करता है, तो वो लीडरशिप का हिस्सा या फिर पार्ट होता है. अगर 6 मंथ के बाद ज्वाइन करता है, तो वो एंटी डिफेक्शन के अंदर आएगा. ओके, इफ द मर्जर ऑफ द लीडर फ्रॉम वन पार्टी टू अदर पार्टी, हियर अकॉर्डिंग टू 91st अमेंडमेंट 2/3 ऑफ द मेंबर कैन मर्ज फ्रॉम वन पार्टी टू अदर पार्टी, बट बिफोर 1/3 ऑफ द मेंबर. ओके, अकॉर्डिंग टू 91, 2/3 ऑफ द मेंबर कैन बी शिफ्ट फ्रॉम वन पार्टी टू अदर पार्टी. In MP, you have seen that one, that's Mr. Sindhia was shifted from Congress, Indian National Congress, to the BJP. Okay, so this is also the important, it's anti-defection law here. Why this is in news? Actually, in Karnataka, Assembly Speaker means disqualified 17 MLA and they were also barred from the contesting any election there. Okay, so that's why they went to the Supreme Court and filled a petition against the speaker. So Supreme Court allowed him to contest the vote there. So that's why this was in news. Okay, now I am going to other important news that is called parliamentary privileges. Okay, so here Article 105 and 194 define the special rights, immunity and exceptions enjoyed by the member of the two house of parliament and their committee, that is called the parliamentary privileges. So
दैट प्रेसिडेंट ऑल्सो द पार्ट ऑफ द पार्लियामेंट बट ही डज नॉट एंजॉय एनी प्रिविलेजेस. सो दिस इज द इम्पोर्टेंट थिंग. Some members do not vote in the assembly, or they also can enjoy the privilege that is called the Attorney General of India. Okay, ये भी क्या करेंगे, इसके privileges का फायदा उठाएं, parliamentary privileges का फायदा उठाते हैं. लेकिन past president member होते हुए भी इनको इस चीज का फायदा नहीं मिल पाता है, किसका, parliamentary privileges का. So here other parties. Yes, then what is the privileges may be classified. Privileges को हम generally two part में classified करते हैं, जिसमें first होता है individual privileges, जिसमें आता freedom of speech, के सभी को बोलने का अधिकार होता है assembly में. Okay, that is also called the parliamentary privileges. And collective privileges, that are right to publish debate and proceedings, collectively proceedings, मतलब डिबेट को पब्लिश कर सकते हैं, प्रोसीडिंग स्टार्ट कर सकते हैं. ऐसे ही अदर है फ्रीडम फ्रॉम अरेस्ट. ओके, ये फ्रीडम फ्रॉम अरेस्ट होता है बेस, अगर कोई भी असेंबली का मेंबर कोई क्राइम राइम करता है देन फ्रीडम फ्रॉम अरेस्ट. और नेक्स्ट सेम थिंग फ्रॉम द कलेक्टिव प्रिविलेज, राइट टू एक्सक्लूड स्ट्रेंजर्स. यार कोई स्ट्रेंजर आता है तो उसको हम एक्सक्लूड करते हैं. सो टू पार्ट में इसको क्लासीफाइड करते हैं, फर्स्ट है इंडिविजुअल, सेकंड इज द कलेक्टिव प्रिविलेजेस. सो नाउ आई एम गोइंग टू नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज द इम्पीचमेंट इन द US एंड इम्पीचमेंट इन द इंडिया. सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द इम्पीचमेंट इन द USA एंड द इम्पीचमेंट इन द इंडिया. सो इन USA कंसिडर्ड एज अ क्रिमिनल चार्जेज, अगर कोई भी पेशेंट क्रिमिनल चार्ज के अंडर आता है तो उसको इम्पीचमेंट के तहत कोई उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी. अगर और सेम थिंग इन द इम्पीचमेंट इन द इंडिया, हियर वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन अंडर आर्टिकल 61, अगर कोई भी मतलब संविधान का वायलेशन करता है कोई भी प्रेसिडेंट, तो उसको हम इम्पीचमेंट मोशन उसके अगेंस्ट हम चला सकते हैं. लेकिन वहां क्या होता है USA में, अगर वो किसी उसके ऊपर कोई क्रिमिनल चार्ज है, सो इट डज नॉट डायरेक्टली रिजल्ट इन द रिमूवल फ्रॉम द ऑफिस. इसके ऊपर प्रोसीडिंग्स चलेगी इम्पीचमेंट की, मीन्स द रूल्स वाई रूल्स. फर्स्ट वॉट USA हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, 435 मेंबर है USA हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में, नीड्स टू पास द इम्पीचमेंट मोशन बाई सिंपल मेजोरिटी हियर आफ्टर इन्वेस्टिगेशन बाई द जुडिशरी कमेटी. पहले यहाँ जुडिशरी कमेटी नॉमिनेट की जाती है, वो सारी इन्वेस्टमेंट के इन्वेस्टिगेशन करती है, उसके बाद USA रिप्रेजेंट के जो मेंबर होते हैं वो इम्पीचमेंट मोशन को सिंपल मेजोरिटी के साथ पास करते हैं. आफ्टर US हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेशन इट विल गो टू द सेनेट, मीन्स अपर हाउस कंजिस्टिंग ऑफ द 100 मेंबर. सेनेट में भी वही होता है, वेयर अ ट्रायल प्रोसीड्स बाय द चीफ जस्टिस टेक्स प्लेस विद द रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम द हाउस एक्टिंग एज अ प्रोसिक्यूटर. यहाँ प्रोसिक्यूटर की तरह काम करता है चीफ जस्टिस एंड द प्रेसिडेंट एंड हिज अटर्नी प्रिवेंटिंग हिज डिफेंस. सो यहाँ इधर भी 2/3 मेंबर इन सेनेट इज नेसेसरी टू कन्विक्ट एंड रिमूव ऑफ द प्रेसिडेंट, बट टिल नाउ नोबडी रिमूव्ड इन द प्रेसिडेंट. इम्पीचमेंट मोशन कब कब कौन कौन से प्रेसिडेंट पर लागू किया गया था, तो 2019 में डोनाल्ड ट्रंप है, 1998 में बिल क्लिंटन थे, 1868 में एंड्रू जॉनसन थे. इन सब पे इम्पीचमेंट का मोशन चला है, लेकिन कोई भी प्रूफ नहीं हुआ था कि भाई ये मींस गिल्टी किसी के ऊपर हुआ हो और वो इसके तहत कार्रवाई की गई हो. सिमिलर लाइक अदर कैन से इम्पीचमेंट इन द इंडिया, हियर क्या हुआ कि किसी भी हाउस का ये इम्पीचमेंट मोशन प्रोसीड कर सकता है अगेंस्ट द प्रेसिडेंट. यहाँ का क्या होगा कि 14 दिन का नोटिस दिया जाता है प्रेसिडेंट को और 1/4 ऑफ द मेंबर शुड बी साइंड इन द मेंबर ऑफ द हाउस. ओके, चार्ज अप्लाई करने के लिए मतलब प्रोसीडिंग इम्पीचमेंट की प्रोसीडिंग को, इम्पीचमेंट के मोशन को आगे बढ़ाने के लिए 1/4 ऑफ द मेंबर ऑफ द हाउस इज रिक्वायर्ड एंड 14 डेज नोटिस टू बी गिवन टू द प्रेसिडेंट. हियर आफ्टर द इम्पीचमेंट रेजोल्यूशन इज पास्ड बाय द मेजॉरिटी ऑफ नॉट लेस देन 2/3 ऑफ द टोटल मेंबर्स इन दैट हाउस,
इट इज सेंड टू द अदर इन्वेस्टिगेट अपॉन द चार्जेस। तो उसको सेंड किया जाता है कि भी अदर इन्वेस्टिगेशन की जाए, क्यों भाई इस तरीके से क्या वायलेशन हुआ है, कि किस तरीके से इस मींस प्रेसिडेंट ने ये कोई भी गलत काम करने की कोशिश की है, क्या हुआ है, सबको क्या करता है, इन्वेस्टिगेट करता है। सो नाउ इफ द अदर हाउस आल्सो पास रेजोल्यूशन फॉर इम्पीचमेंट बाय अ मेजॉरिटी ऑफ 2/3 ऑफ द टोटल मेंबर ऑफ द हाउस द प्रेसिडेंट देन स्टैंड्स इम्पीच फ्रॉम हिज ऑफिस फ्रॉम द डेट ऑन विच द रेजोल्यूशन हैज बीन पास्ड। सो इफ मींस प्रेसिडेंट impeached by the members of the parliament, then finally power will go to the vice president, then again bill what chunav means will happen for the president and new president will come in the power. So now I am going to next important topic is the clemency power of the president, means the president के पास कौन कौन से पावर होते हैं, क्या वो पार्डन कर सकता है, क्या वो कंप्लीटली एब्जॉल्व कर सकता है किसी भी, अगर कोई किसी ऊपर मर्डर है और उसको सुप्रीम कोर्ट सेंटेंस टू डेथ देती है तो कंप्लीटली पार्डन कर सकता है प्रेसिडेंट और कंप्लीटली एब्जॉर्ब द विच इज मीन्स फ्री फ्रॉम ऑल द चार्जेस। सो हियर वी विल डिस्कस हियर आर्टिकल 72 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से दैट President shall have the power to grant pardon, respite, remittance of punishment or suspend, remit, commute the sentence of any person convicted of any office offense. Okay. So here we will discuss what is the difference between the pardon and commutation, reprieve, respite and remission. So first, what is the pardon? Completely reduce everything charges from any person, like you can say in the Nirbhaya case, many people went to the court, filled the petition, in front of the president, ke bhai mujhe phansi ki saza meri maaf kar di jaye, lekin nahi, president ne discuss kiya, kin ke saath, council of minister ke saath discuss karta hai pardoning power ko, remember rakhiye is cheez ko, ki president always he agar kisi ko pardon dena chahega, तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के साथ उसके ऊपर सारा डिस्कशन करेगा। सो नाउ व्हाट इज द पार्डन? कंप्लीटली अब्सॉल्व द ऑफेंडर फ्रॉम ऑल सेंटेंस एंड पनिशमेंट। ओके, सो कंप्लीटली क्या, फ्री फ्रॉम ऑल द चार्जेस। नाउ अगर वन नेक्स्ट वन इज अ कम्यूटेशन, तो लेस सीवियर, अगर किसी को डेथ सेंटेंस है तो उसको क्या लाइफ इम्प्रिजनमेंट सेंटेंस में कन्वर्ट कर देगा, लेस सीवियर पनिशमेंट, दैट इज कम्यूटेशन। देन द रिप्राइव इज टेम्परेरी सस्पेंशन ऑफ डेथ सेंटेंस, में भी 1 month बढ़ा दिया, 2 month बढ़ा दिया, गोइंग टू सस्पेंड जब तक उनको पूरी तरीके से ये भाई इसको देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, पूरे सेटिस्फाई नहीं हो रहे, तो उसको टेम्परेरी सस्पेंड कर देते हैं। डिस्पाइट मीन्स रिस्पाइट अवॉर्डिंग अ लेसर पनिशमेंट एट द एंड means of the some special ground like the pregnancy, disabled person, old person, इसमें क्या कर सकता है कि power को कम कर सकता है, means punishment को lesser punishment will be provided to him. Last one is the remission, the reduction of the amount of sentence without changing its character. यहाँ character नहीं बदलेगा कि भाई अगर उसको 20 साल की सजा है तो उसको 15 साल की, 10 साल की सजा कर दे, ऐसा नहीं होगा कि अगर उसको death sentence दिया गया है और remission के through उसको 10 साल की सजा दे दिया, this is not possible in that one. Now I am going to other is the important difference between the pardoning power of the president and the governor. It's important. In the case of martial law, in the case of any crime, president can pardon that people. अगर कोई martial law के according उसके ऊपर कोई charge चल रहा है या फिर martial law के according उसको death sentence दी गई है तो president कर सकता है, लेकिन governor यहाँ पे बिल्कुल भी उसको free from all the charge नहीं कर सकता है। So remember this thing, this is the important things, okay? इन द सेंटेंस ऑफ द डेथ। ओके, सो यहाँ पे एक और कंडीशन है कि भाई अगर सेंटेंस ऑफ द डेथ को कन्वर्मल पार्डन पावर सेंटेंस ऑफ द डेथ है तो इसमें प्रेसिडेंट उसको क्या करता है, लेसर पावर, लेसर
पनिशमेंट प्रोवाइड कर सकता है, लेकिन इन केस ऑफ डेथ गवर्नर्स कैन नॉट इंटरवेन इन टू रिड्यूस द पनिशमेंट हियर. सो दिस इज ऑल्सो द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग. सो सम अदर इम्पोर्टेंट ऑल्सो क्या है कि भाई अगर पार्डन पावर किसी को देना चाह रहे हैं तो प्रेसिडेंट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के साथ उसका डिस्कशन करेगा, और सुप्रीम कोर्ट विद इन अ टाइम फ्रेम प्रेसिडेंट से बोले कि भी विद इन अ टाइम फ्रेम गिव द ऑल द डिटेल्स कि भाई इसको पार्डन पावर देनी है क्या और नहीं देनी है. सो दिस इज ऑल्सो द इम्पोर्टेंट इज क्लेमेंसी ऑफ द पावर ऑफ द प्रेसिडेंट. सो नाउ आई एम गोइंग टू अदर इम्पोर्टेंट पावर, रिकंस्ट्रक्शन कैबिनेट कमेटी. नाउ रिसेंटली इन 2019 वी कैन से सो मेनी कमेटी हैज बीन established by the central government. So here we can say under the according to the constitution article 77 the president can allocate various business of the government based on the transaction of business rule according to the article, which article? 77 article. Okay, so here we can see what the cabinet committee of the economic affair, political affairs, security, investment and growth, employment and skill development, appointments committee, and cabinet committee are headed by the prime minister of India. Jabki cabinet committee on the parliamentary affair and accommodation headed by the union home minister here. Okay, so this is remember this is and this is important. So here some means according to article 75 we can say the government is a mechanism of parliamentary democracy for ensuring collective responsibility of the government to the people. So that's why cabinet kya karti hai, committee form karti hai yahan pe ki bhai smoothly governance follow ho raha hai, rules follow ho rahe hain ki nahi ho rahe hain, yahan matlab koi bhi problem aa rahi hai स्मॉल लेवल पे लार्ज लेवल पे तो गवर्नमेंट क्या करती है कमेटी एस्टेब्लिश करती है. नाउ आई एम गोइंग टू नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज द थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला ऑलवेज इन न्यूज दिस वन. ओके सो दिस इज व्हिच वी कैन सी हियर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2019 प्रिपेयर्ड बाय द कमेटी हेडेड बाय द डॉक्टर कस्तूरी रंजन. दिस इज इम्पोर्टेंट हैज रिकमेंडेड द प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द थ्री language formula here. Okay, so here we now next point is that it is commonly understood that the three language referred to are Hindi, English and one is the regional language. So teen language formula kya hai isme, kya hai ki pehla aapka Hindi rahega, dusra English rahega, teesra jo bhi regional language hogi wo language ko consider kiya jayega. Okay, so here you can see other point is that this document said regional language were already in use of the medium of education in primary or secondary students. जैसे तुम आप एमपी में देख सकते हो, मध्य प्रदेश में देख सकते हो, ज्यादातर रीजनल लैंग्वेज हिंदी है, तो यहाँ के स्कूल में हिंदी एमपी बोर्ड जो रहता है हिंदी मीडियम से पढ़ाया जाता है. सो सेम थिंग्स हियर ऑल्सो. सो फ्रॉम वी कैन से सम इशू फ्रॉम द साउथ state. Okay, what issue in India and it include the study of modern Indian language, preferably one of the southern language apart from Hindi and English in the Hindi speaking state. This is also okay bhai, agar north means we can say northern side state like UP hai, MP hai, to ye one southern language ko apne syllabus mein consider karega aur इसको क्या करेगा रिमेम्बर रखेगा कि भाई हिंदी और इंग्लिश के अलावा वन साउथर्न लैंग्वेज भी होना चाहिए. सो यहाँ बोला जाता है कि आर्टिकल 351 के अकॉर्डिंग यूनियन गवर्नमेंट हिंदी लैंग्वेज को क्या कर सकती है, डेवलप्ड कर सकती है. मीन डेवलपमेंट इशू द डायरेक्टिव फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द हिंदी लैंग्वेज, इट विल कम अंडर विच आर्टिकल 351 हियर. सो दिस इज इम्पॉर्टेंट टॉपिक थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला बिकॉज ऑफ द साउदर्न स्टेट अंडर द कंसिडरेशन. ओके नाउ आई एम गोइंग टू द नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक दैट इज सुप्रीम कोर्ट नंबर ऑफ जजेज. क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने अपने नंबर ऑफ जजेस को 31 से 34 कर दिया इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया. कितने हो गए आज की डेट में, 34 इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस ऑफ 33 इज द जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ प्लस वन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया.
16 नवंबर, बट अकॉर्डिंग टू द पार्लियामेंट पास द सुप्रीम कोर्ट नंबर ऑफ जज एक्ट 1956 प्रोवाइडिंग फॉर मैक्सिमम ऑफ 10 जज एक्सक्लूडिंग द सीजीआई. ये आर्टिकल एक्ट 1956 में ये बोला गया था कि पार्लियामेंट इतने मैक्सिमम कर सकता है. लेकिन इन 2009 द लॉ वॉज लास्ट अमेंडेड टू इंक्रीज स्ट्रेंथ ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. 2009 में फिर अमेंडमेंट किया गया और सुप्रीम कोर्ट की स्ट्रेंथ को क्या किया गया, इंक्रीज किया गया, इंक्लूडिंग द सीजीआई का 31. ओके, सो दिस इज द इम्पोर्टेंट थिंग. कौन सुप्रीम कोर्ट की स्ट्रेंथ को बढ़ा सकता है? पार्लियामेंट बाय लॉ प्रिस्क्राइब अ लार्ज नंबर ऑफ नॉट मोर देन 7 आफ्टर द जज. ये आर्टिकल 124 ने बोला था. ओके गाइस, सो व्हाट इज द क्राइटेरिया फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट जज? अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 124, एवरी सुप्रीम कोर्ट जज शैल बी अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट by warrant under his or her hand and seal after consultation with such other judges of the Supreme Court and of the High Court in the state. हमेशा ही अगर Supreme Court के जज को अपॉइंट करते हैं तो President किसके साथ consult करते हैं? Other Supreme Court judge और High Court judge के साथ. So other judges are appointed by the President after consultation with the Chief Justice of India. Such other judge of the Supreme Court and the High Court as he deemed necessary. So the consultation with the Chief Justice is obligatory in the case of appointment of the judge other than the Chief Justice of India. Consultation जरूरी रहता है Chief Justice से कि भाई किस जज को हम अपॉइंट करें Supreme Court of Judge. Okay? Yeah, this is the important because of the strength has been increased of the Supreme Court judge from 31 to 34, including the Chief Justice of India. So, thank you guys. Please remember all the facts. This is the important for upcoming prelims examination 2020. Thank you guys.